हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। आज है संडे, अभी बज रहे हैं 9 और मैं बनाऊंगी अभी नाश्ता। और नाश्ते में डोसा और आलू, जो मसाला डोसा में मिलता है आलू, वो वाला बनाऊंगी। और डोसे के लिए मैंने 3-4 दिन पहले ही बैटर बनाई थी, जो मैं वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। उसी का बचा हुआ बैटर है, आज लास्ट है, आज ख़त्म हो जाएगा डोसा बनाने के बाद। तो चलिए बनाना शुरू करती हूँ। चलिए मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। हमारे बालकनी गार्डन में करी पत्ता है, तो मैं करी पत्ता तोड़ने के लिए जा रही हूँ, तो आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेश वाली करी पत्ता। अभी लेकर आई हूँ, आप लोगों को दिखाई हूँ ना, कितना फ्रेश है, अच्छा लगता है ना खुद के गार्डन का जो भी हो। तो चलिए इसको धो के फिर बनाती हूँ। देखिए प्याज को मैंने ऐसे लंबा लंबा मोटा मोटा कट कर ली हूँ, ये डोसे के लिए अच्छा लगता है। और ये मिर्ची ऐसे लंबा लंबा करके कट कर ली हूँ। और ये करी पत्ता अभी दिखाई थी ना, फ्रेश हमारे पेड़ की, बालकनी गार्डन की, ये जो करी पत्ता है वो लेके आई हूँ। अभी कढ़ाई गरम करने के लिए गैस पर रखी हूँ। इसमें डालूंगी तेल। तेल ज़्यादा या कम आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। अभी इसमें सरसों डाल दिया है और सरसों भून चुका है। अभी इसमें डालूंगी प्याज, हरी मिर्ची, करी पत्ता, नमक स्वाद अनुसार। मैं इसमें 1.5 चम्मच डाल रही हूँ। हल्दी थोड़ा सा, और इसे मिक्स कर ले रही हूँ। सुबह उठ के ही सबसे पहले मैंने आलू को छील ली और बॉईल करने के लिए गैस पे छोड़ दी थी। तो अभी देखिए निकाली हूँ, बॉइल्ड हो चुका है आलू, और वहाँ पे प्याज भी फ्राई हो चुका है। अब उसमें मैं आलू डाल दूँगी। ऐसे थोड़ा आलू को मैश कर लेना है और 1-2 मिनट इसको बस फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम में, तो हमारा मसाला आलू बन के तैयार हो जाएगा। आलू को मैंने साइड में रख दिया है दूसरे वाले गैस स्टोव में, और इसमें डोसा पैन डाली हूँ। अभी मैं डोसा बनाऊँगी। और ये देखिए बैटर, उस दिन का बचा हुआ बैटर अभी भी देखिए अच्छा ही है। और इसमें है ना ग्रीन ग्रीन जो दिख रहा है, ये धनिया पत्ता है। पड्डू बनाने के लिए मैं इसमें यूज़ की थी ना, वैसा ही है ये। तो मैं अभी डोसा बनाऊंगी। अभी एक लैडे भर के ली हूँ और डोसा पैन पे डाल दे रही हूँ। ऐसे डाउन करके ऐसे कर लेना है। और मैं पैन में है ना तेल नहीं डाली हूँ, ये नॉन स्टिक वाला पैन है ना, तो मैंने इसमें नहीं डाली हूँ। और ये पैन है ना मार्बल फिनिशिंग वाला है, तो है ना तेल ही नहीं लगता है, बहुत ही अच्छा है, प्रेस्टीज का है ये पैन। अभी देखिए डोसा बन गया है नीचे से। अभी ऊपर से थोड़ा सा तेल डालूंगी, मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप जो भी तेल यूज़ करते हैं वो आप डाल सकते हो। अभी इसको मैं पलट रही हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से ये निकल गया है। ये देखिए डोसा एकदम रेडी हो गया है, बस अभी खाने के लिए तैयार है। और इसमें देखिए जालीदार आया है। तो अभी मैं मेरी बेटी को नाश्ता दे दूँगी, उसको भूख लगी है। नाश्ता तैयार है, दिखने में ही लग रहा है ना टेस्टी है। अभी मैं मेरी बेटी को दे दूँगी।
गुरुवार को ही आप लोगों को मैं दिखाई थी ना, मेरे हस्बैंड फ़िश लेके आए थे और फ्राई भी किए थे। तो फिर है ना कल शनिवार को फिर से है ना फ़िश लेके आए हैं और उसको फ्राई नहीं किए। तो मैं है ना शाम को फ्रिज में रख दी थी, तो अभी मैं उसे निकाल के बाहर रख दूँगी, तब तक बर्फ़ भी पिघल जाएगा, फिर उसको मैं फ्राई कर लूँगी। और मैं आज फ़िश फ्राई का ये भी आपके साथ शेयर करूँगी, मैं कैसे फ़िश को फ्राई करती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। चलिए पहले फ़िश को निकाल लेती हूँ फ्रिज से। ये देखिए फ्रिज के अंदर क्या क्या है, अदरक लहसुन का पेस्ट, चटनी, फिर अदरक का पेस्ट, पूरा बर्फ बन गया। ये देखिए डोंकी का मिल्क मिलता है, बच्चों को पिलाने से है ना कोल्ड कफ सब चला जाता है। मेरे बेटे को भी पिलाई थी, संडे में आ जाते हैं ऐसे। बड़े बच्चों को भी खिला सकते हैं, पिला सकते हैं ये मिल्क। अभी देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ हॉल में। चलिए को बैक में करती हूँ। ये देखिए हॉल में है ना कोई भी नहीं है, देखिए कोई भी नहीं है, पर है ना ये देखिए टीवी चल रहा है, कार्टून चल रहे हैं वो भी, देखिए बच्चे कोई भी नहीं है, कार्टून चला के चले गए। और मेरे बच्चे है ना बड़े हो गए फिर भी कार्टून देखते रहते हैं। मैं सोची आप लोगों को दिखा दूँ। मेरे को हंसी आ रही है, पहले भी ऐसे करते थे बच्चे, अभी भी वही करते हैं, बड़े हो गए फिर भी वही करते हैं। अभी मैंने 2 वीडियो को एडिट करके रिकॉर्ड करके रेडी करके रखी हूँ, तो अभी मैं फ़िश फ्राई करूँगी। तो चलिए फ़िश फ्राई करते हैं। ये देखिए ये फ़िश लेके आए हैं, कोई बंगाली है वो मिला है, उन्होंने दिया है, ये पांगास फ़िश है। तो ये मैं ऐसे ही धोती हूँ, इसको नल को ऑन करने के बाद ऐसे करके धो लेती हूँ, तो ये पूरा क्लीन हो जाता है अच्छे से। इस तरीके से मैं सारे फ़िश को अच्छे से धो लूँगी। ये देखिए मैंने फ़िश को अच्छे से धो लिया है। अब इसमें मैं डालूँगी नमक, हल्दी, अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है गैस पर, और ये देखिए मेरे ये आयरन का कढ़ाई है, और ये मैंने स्पेशली फ़िश फ्राई करने के लिए ही ख़रीदी हूँ, क्योंकि फ़िश फ्राई जब हम करते हैं ना तो ये कढ़ाई पूरा ब्लैक हो जाता है, इसके कारण मैंने अलग से ही बना के रखी हूँ। अभी इसमें फ्राई करूँगी तो जितना भी काला हो जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उतना घिसने की भी ज़रूरत नहीं है। तो हमें है ना कढ़ाई को बहुत ज़्यादा गर्म कर लेना है, फिर मैं उसके बाद आपको फ़िश फ्राई करने का दिखाती हूँ। देखिए कढ़ाई से धुआं निकलने लगा है, हमें इस तरीके से गर्म कर लेना है। और यहाँ पे मैंने हल्दी और नमक मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी तेल और गैस को स्लो कर लूँगी और तेल डालूँगी। अब ये मैं तेल डाल रही हूँ, थोड़ा सा मैंने तेल डाला है। अभी मैं इसमें फ़िश डालूँगी। ये फ़िश उठा के यहाँ पे मैंने डाल दिया। पहले मैं एक फ़िश फ्राई कर लेती हूँ, उसके बाद और थोड़ा करूँगी, और ऊपर से मैंने तेल डाल दिया है। पहले वाला फ़िश फ्राई कर लूँगी ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसे ही मैं हमेशा करती हूँ, एक पहले फ्राई करती हूँ फिर बाद में बहुत सारा डाल देती हूँ। अभी देखिए मीडियम को अभी देखिए मैं हाई कर दी थी, फिर बाद में इसको स्लो कर दी हूँ। अब मैं इसे पलटूँगी। ये देखिए कितने आसानी से ये छूट गया है। अभी पलटने के बाद मैंने गैस का फ्लेम है ना मीडियम कर दी हूँ। अभी मीडियम से इसे फ्राई कर लूँगी, और ज़रूरत पड़े तेल की तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा तेल भी ऐसे डाल सकते हैं।
तो मुझे थोड़ा कम लगा तो मैंने अभी थोड़ा सा डाल दिया है। अभी मैं देखती हूँ इसको पलट के इस तरफ भी हुआ कि नहीं, अभी थोड़ा बाकी है। अभी ऐसे अलट पलट के इसको फ्राई कर लूँगी। अभी देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है, तो अभी मैं इसको निकाल लूँगी। ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अभी मैं 3-4 और इसमें डाल देती हूँ और फ्राई करती हूँ। अभी देखिए मैंने कितना सारा डाल दिया है, और मैं तेल तभी नहीं डाली थी, अभी मैं ऊपर से तेल डाल रही हूँ। थोड़ा थोड़ा करके तेल डालूंगी ना, तो ये है ना चिटक के हमारे आंग पे नहीं आएगा। और प्रोटेक्शन से मैं पूरे फिश को ऐसे ही फ्राई कर लूँगी। और ये जो फ़िश आप देख रहे हैं ना, ये 2.5 kg का फ़िश है। तो हम लोगों ने है ना इसका मतलब कि भाग बनाए थे, 3 या 4 भाग बनाए थे, तो एक के भाग में है ना 600 आया। तो देखिए मैंने पूरा फ़िश को फ्राई कर ली हूँ, और फ़िश फ्राई का काम तो मेरा हो चुका है। तो मैं अभी लंच में फ़िश करी और आम का टॉक बनाऊंगी, जो हमारे बंगाली का रेसिपी है। आमेर टॉक, मिष्टी टॉक बोलते हैं, तो वो बनाऊंगी। यही 2 आज मैं लंच में बनाऊंगी, और चावल। ये मैंने फ़िश करी बना ली हूँ, और ये आम का टॉक जो मैं बोली थी, तो हमारा लंच तैयार है। अभी हम लंच कर लेंगे। आज है ना दिन भर काम करते करते है ना टाइम ही नहीं मिला है एक्सरसाइज करने का, तो मैं आज शाम में एक्सरसाइज करूँगी। अभी 5:30 बज रहे हैं, तो अभी सोची हूँ स्टार्ट करूँगी एक्सरसाइज करना। कल भी नहीं की थी, कल तो मिला ही नहीं था टाइम। आज मैं टाइम निकाली हूँ, अभी करूँगी। तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करूँगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलती हूँ और एक नई सी अच्छी सी वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।